क्योंकि यहाँ पर किसी भी बच्चे की एंट्री नहीं है। यहाँ पर सिर्फ मेरा ही राज चलता है। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, सजनों और बेलियों। मैं हूँ इज़हार अहमद और वेलकम करता हूँ आपको किचन गार्डनिंग चैनल पर। और उम्मीद भी रखता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे, अच्छे से कामों में खूब वजह से बिजी होंगे। आपको याद होगा हमने आलू की सीडलिंग की थी इस बड़े पॉट में, मतलब 12 इंच के पॉट में। अगर आपने इसका पार्ट 1 नहीं देखा हुआ तो वीडियो के ऊपर लिंक आ रहा है, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको पार्ट 1 देखने को मिलेगा। उसके बाद में ये वाला पार्ट देखेंगे तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। 7 दिन का ये रिज़ल्ट है। अब ये एक नया पौधा भी ज़मीन के अंदर से, मिट्टी के अंदर से निकल रहा है और ये देखिए ये काफ़ी हेल्दी भी हो रहा है। बहुत जल्द ये भी बड़ा हो जाएगा और साथ में और कितने सारे पौधे निकलेंगे। इनके अलावा कोई भी और घास उगती हुई फील हो आपको, जिस तरह ये है, तो इसको उखाड़ दीजिए, इसको बढ़ने मत दीजिए। नहीं तो ये पौधे की, मतलब मिट्टी के अंदर जो हमने खाद यूज़ की होती है उनकी पावर को सक कर लेगा, खुद ले लेगा और आलू को पावर नहीं मिल पाएगी। और इसको ऑलवेज़ आपने मॉइस्ट रखना है, बिल्कुल वेट नहीं करना, मतलब गीला नहीं करना और बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं करना। ड्राइनेस ये काफ़ी बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। नीचे जो आलू होंगे वो गलना शुरू हो जाएंगे। तो अब देखते हैं कब तक ये और बड़े होते हैं। तो स्टे विद मी। 12 दिन बाद जो इसका मदर प्लांट था, जो हमने आलू लगाया था, उसके साथ में जो एक ब्रांच निकली हुई थी, टहनी निकली हुई थी, वो तो मुरझा चुकी है क्योंकि उसको हवा कुछ ज़्यादा ही लग गई थी। और जो ये न्यू शूट्स निकल रही हैं ये उसके बाद में निकली हैं, ये हेल्दी रहेंगी। अब जितने भी शूट्स निकलती रहेंगी वो इसी तरह ग्रीन रहेंगी और बड़ी होती रहेंगी। 41 दिन बाद प्लांट की हालत बहुत ही बिगड़ गई है क्योंकि बच्चों ने फुटबॉल खेलने की वजह से इसके ट्रंक के ऊपर ही फुटबॉल लगा, जिसकी वजह से ये नीचे झुक गया। और जब मेरी नज़र पड़ी तो मैंने इसको स्टिक के साथ सहारा दे दिया ताकि ये टूटने ना पाए। अब इसके नए पत्ते निकल तो रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये स्टिक बच पाएगी। अगर फिर भी बच पाया तो नीचे आलू बनना भी शुरू हो जाएंगे। अगर कभी ऐसा होता है, अगर ऊपर से प्लांट टूट जाता है तो फिर नीचे से आलू नहीं बनेंगे। आलू तभी बनेंगे जब ऊपर से पत्ते बनेंगे। अब मैंने इसको गमले को उठाया और दूसरी छत के ऊपर रख लिया है क्योंकि यहाँ पर किसी भी बच्चे की एंट्री नहीं है। यहाँ पर सिर्फ मेरा ही राज चलता है। इसलिए अब मैं कोशिश करूँगा कि इसकी दोबारा से केयर कर पाऊँ, इसकी दोबारा से ग्रोथ हो सके। और मे भी ये भी हो सकता है कि फ्यूचर में यहाँ से अंदर से ही कोई नई शूटिंग्स निकलना शुरू हो जाएँ। तो अब देखते हैं क्या रिज़ल्ट मिलता है। 52 दिन बाद आलू के पौधे की आई थिंक अब ग्रोथ नहीं हो पाएगी, इसलिए अब हमें कुछ करना पड़ेगा। इसका ट्रंक हम देखते हैं, मुझे नहीं लगता कि ये सरवाइव कर पाएगा। लो, ये तो टूट भी गया। अब हमें दोबारा से इसकी मिट्टी हटाना पड़ेगी और देखना पड़ेगा कि आलू अभी ज़िंदा है या फिर नहीं, या फिर इसकी जगह पर और आलू डालने पड़ेंगे। ये देख सकते हैं आप, ये वाला आलू इसका मदर प्लांट था, जो आलू हमने लगाया था, लेकिन ऊपर से पत्तों की ग्रोथ ना होने की वजह से ये नीचे ही मिट्टी के अंदर गल गया। अंदर अभी कोई भी आलू नहीं बना था। चलिए फिर कोई बात नहीं, एक नया आलू लगाते हैं। अभी आई थिंक सीज़न है, नवंबर की आज 18 तारीख हो चुकी है, तो अब नए सिरे से हम लगाएंगे आलू। एक और मैंने आलू लगाया हुआ था स्प्राउटिंग शुरू करवाने के लिए, ये वाला आलू। इसके ऊपर देखिए नई शूटिंग शुरू हो रही हैं। आलू को मैंने उठाया और क्यारी की मिट्टी के ऊपर रख दिया। कुछ दिन पड़ा रहने के बाद इसकी स्प्राउटिंग यहाँ से शुरू हो चुकी है। ये नया पत्ता यहाँ से ग्रोथ में आ रहा है। अब मैं चाहता हूँ इसको इसी तरह लगा दूँ। इस बार हम सेफ़ मेथड यूज़ करेंगे। सेफ़ मेथड ऐसा होता है कि जिससे ऊपर वाला पौधा सेफ़ रहता है। हमने हाफ गमले की मिट्टी निकाल दी है और आधी मिट्टी रहने दी है। अब हम यहाँ आलू को रखेंगे और इसके सरफेस पर, इसके साइडों पर मिट्टी को फैला देंगे। और जब जब पौधा बड़ा होता जाएगा तो हम साथ साथ में मिट्टी भी डालते जाएंगे। इस तरह पौधे की स्टेम टूटती नहीं है। थोड़ी सी हवा चलने की वजह से भी पौधा सेफ़ रहता है, क्योंकि ऊपर वाले पौधे की ग्रोथ होगी तो नीचे आलू बनेंगे, मतलब जड़ें बनेंगी। अगर ऊपर से ग्रोथ नहीं होगी तो नीचे जड़ें भी नहीं बन पाएंगी और जो आलू बीच में पड़ा होगा वो गल जाएगा। इसलिए हमें दोबारा से, मतलब ज़ीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। अब इसको मैं हल्का सा पानी दे देता हूँ।
और आप देखते हैं कितने दिनों में इसकी भी शूटिंग शुरू होती है। अब आलू का पौधा बनना शुरू हो चुका है। ये पत्ता आप देख रहे हैं, ये ब्रांच निकल रही है और बहुत जल्दी और भी बड़ा हो जाएगा। अब ज़रूरत है इसको थोड़ा सा कवर करने की। इसमें मैं 40% मिट्टी, 40% कोकोपीट और 20% गाय का गोबर, इसको हम सरफेस पर फैला देंगे और हल्का सा इसको भी कवर कर देंगे ताकि ज़्यादा नीचे से और ब्रांचेस बने, क्योंकि जितनी ज़्यादा रूट्स बनेगी मिट्टी के अंदर उतने ज़्यादा ही आलू बनेंगे। अभी पानी देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आजकल सर्दी के दिन है। जनवरी की आज 6 तारीख हो चुकी है, इसलिए ज़्यादा पानी देंगे तो आलू अंदर ही गल जाएगा। तो अब देखते हैं कब तक ये और बड़ा होता है। अब आलू का पौधा और भी बड़ा हो गया है। अब मिट्टी और डालने की ज़रूरत पड़ेगी। मिट्टी जितनी ज़्यादा सॉफ्ट आप डालेंगे उतने पौधे की रूट्स अच्छे से डिवेलप होंगी। ये देखिए एक नई शूट भी निकल रही है। आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे पौधा बड़ा होता जाएगा हम मिट्टी भी साथ में चढ़ाते जाएंगे। हम एकदम से पौधे को ढक नहीं देंगे, नहीं तो ये नीचे ही गल जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता स्लोली जैसे जैसे पौधा बड़ा हो उसके साथ में मिट्टी डालते जाइए और मिट्टी को ज़्यादा प्रेस नहीं करना। मिट्टी डालने के बाद हल्का सा पानी देंगे अगर ज़रूरत हुई तो। आलू को बहुत ही कम पानी की ज़रूरत होती है। अगर ज़्यादा पानी देंगे तो आलू अंदर ही गल जाएगा और ये वाली स्टेम भी गल जाती है। अब आलू के पौधे की ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और मैंने इसको मिट्टी से फिल भी कर दिया है। आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे इसकी ब्रांच लंबी हो रही थी मैं मिट्टी भरता जा रहा था। अब मिट्टी ज़्यादा भरने की गुंजाइश नहीं है गमले के अंदर और मैंने मिट्टी ट्रंक के साथ इनके चढ़ा दी है ताकि मॉइस्चर यहाँ तक ना पहुँच पाए, क्योंकि ब्रांच तक मॉइस्चर पहुँचता रहा, डायरेक्ट पानी मिलता रहा तो यहाँ पर फंगस लग जाएगा और ये मुरझा जाएगा, मतलब गल जाएगा और उसके बाद ख़त्म हो जाएगा। ये स्टिक लंबी होने के बाद में गिर गई थी, जिसकी वजह से मैंने बैम्बू स्टिक की सपोर्ट दे दी है इसको, ताकि ये स्ट्रेट ऊपर वाली साइड पर ही ग्रोथ करे। अगर ये नीचे गिर जाती है तो यहाँ से ये टूट जाएगी। और आलू के पौधे को कम पानी की ज़रूरत होती है, ज़्यादा पानी देते रहेंगे तो ये पौधे गल जाएंगे। अब देखते हैं कब तक ये और बड़े होते हैं और नीचे से आलू भी निकलेंगे या फिर नहीं। अब हमारे आलू के पौधे की ग्रोथ तो अच्छी चल रही थी, लेकिन कल रात में बिल्लियों की लड़ाई हुई। बिल्लियाँ यहाँ से गुजरने के चक्कर में थीं तो मैंने यहाँ पर जाली लगा दी हुई थी, जिनकी वजह से उनकी फ़ाइट भी हुई और इस जगह के ऊपर उनके पाँव या कुछ भी आया होगा, जिसकी वजह से इसका ट्रंक तने का फिर से मुड़ गया है। मुझे लगता है मेरी किस्मत में है ही नहीं इस पौधे को ज़्यादा देर तक रख पाना। ये वाला पौधा तो बिल्कुल नीचे गिर गया था, लेकिन मैंने इसको सपोर्ट दे दी है एक बैम्बू स्टिक के साथ में, ताकि ये और ना नीचे गिर पाए। अब देखेंगे ये सरवाइव कर पाएगा, मतलब नीचे आलू बन पाएंगे या फिर नहीं। बिल्लियों ने काफ़ी काम बिगाड़ दिया है और अब ये पौधे बड़े होकर लटकना शुरू भी हो गए हैं। मैंने सपोर्ट देने की कोशिश भी की, लेकिन फिर भी काम ना बन पाया, क्योंकि यहाँ ट्रंक से ये नीचे टूटने वाले थे और ये अब सरवाइव नहीं कर पाएंगे। जितनी इनकी ग्रोथ होनी थी वो हो चुकी है। अब इसको मैं हार्वेस्ट कर लूँगा और देखूँगा मिट्टी के अंदर आलू बने थे या फिर नहीं। तो ये रहा हमारा पहला आलू। पता नहीं ये वही आलू है जो हमने ग्रो किया था या फिर बाद में बना। और ये देखिए छोटे छोटे से आलू। अगर हमारे पौधे को ख़राब ना किया होता बिल्लियों ने तो अब हमारे पास कितने सारे आलू हो सकते थे। जड़ों के साथ में ही आलू बनना शुरू हो जाते हैं। जब जड़ फूलने लगती है तो आलू बनने लगते हैं। ये देख सकते हैं एंड पॉइंट पर भी आलू बनना शुरू हो रहा है। छोटे छोटे से आलू जो फ्यूचर में 2 से 3 महीने के अंदर काफ़ी बड़े साइज़ के हो जाते। अभी काफ़ी सारे आलू लगता है मुझे होंगे। ये देखिए कितने खूबसूरत लगते हैं और इनकी स्मेल भी आ रही है, जिस तरह नए नए आलू हों। और वैसे भी ये नए हैं। और आलू नहीं बने, और आलू ना बनने की वजह यही थी कि पौधों को बिल्लियों ने ख़राब कर दिया। पहले बार में मेरे बच्चों ने ख़राब किया और अब की बार बिल्लियों ने। क्या कहा जा सकता है, हमारी किस्मत में ही नहीं थे ज़्यादा आलू लेना, लेकिन फिर भी हमारे पास इतने आलू बन पाए। ये वाला आई थिंक वही आलू होगा जो इसका मदर प्लांट था, जिसको हमने एज अ बीज उगाया था। लेकिन ये काफ़ी बड़े साइज़ का है, मुझे नहीं लगता ये नया होगा। ये हैं हमारे नए आलू। अगर हमारे पास ज़्यादा जगह होती, अगर ज़मीन के अंदर हमने इनको लगाया होता तो ज़रा सोचिए कितने ही आलू बन सकते थे आपके पास। पहले जो हमने आलू लगाया था वो तो ख़राब हो गया, मतलब बच्चों की वजह से सारा काम बिगड़ गया।
और उसके बाद दोबारा से हमने आलू लगाया था 18 नवंबर को, और आज इसको 3 महीने और 21 दिन हो चुके हैं। वैसे तो आलू की फसल 5 महीने की होती है, 5 महीने के बाद वो हार्वेस्टिंग के काबिल हो जाते हैं। ऊपर से ग्रीन जो पत्ते होते हैं वो ड्राई होने लगते हैं। इसकी निशानी यही होती है कि नीचे से आलू बन गए होंगे। लेकिन मेरे पौधों की कंडीशन कुछ और ही थी। इनका इशू ये था कि बिल्लियों की वजह से इनका ट्रंक जो था वो बेंड ले गया था और गलना शुरू हो गया था वहाँ से। अगर हम इसको अभी हार्वेस्ट ना करते तो मैं भी नीचे पड़े पड़े आलू भी गल सकते थे, इसलिए हमें ये सब करना पड़ा। अगर ऊपर से पौधों की ग्रोथ अच्छी चलती रहती तो 5 महीने कंप्लीट होने के बाद अच्छे तरीके से हम आलू हार्वेस्ट कर सकते थे। मतलब बड़े साइज़ के आलू भी होते और काफ़ी ज़्यादा होते। लेकिन कोई बात नहीं, इस वीडियो के अंदर हमने बहुत कुछ सीखा है। आलू के पौधों को फुल धूप की ज़रूरत भी होती है और कम पानी की ज़रूरत होती है। आहिस्ता आहिस्ता ट्रंक के साथ, इस तने के साथ मिट्टी चढ़ाते रहने से ज़्यादा रूट्स डिवेलप होती हैं। अगर इस एरिया पर मिट्टी आ जाती है तो यहीं से रूटिंग शुरू हो सकती है। तो जितनी ज़्यादा रूट्स होंगी उसके साथ उतने ही ज़्यादा आलू होंगे। लेकिन आलू को जून जुलाई के महीने में ग्रो नहीं किया जाता, क्योंकि ज़्यादा गर्मी होने की वजह से ये पौधे ग्रोथ करते ही नहीं हैं और गलने लगते हैं या फिर बर्न होने लगते हैं, जिस तरह टमाटर के पौधे होते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा सर्दी शुरू होने से पहले ही इसकी सीडलिंग कर ली जाती है। तो अब मैं चलता हूँ। खुदा हाफिज़, गुड बाय, सी यू एंड टाटा, और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा।